हाँ 1 मिनट लड़के, चलो दिखना पीछे कुछ लगा हुआ है, देखो तो सही। क्या बदतमीज है, पागल वागल हो गया क्या? अबे पेट थोड़ा खराब हुआ दुनिया ज़माना। यार लड़के देखना जरा पीछे कुछ लगा हुआ था। क्या लगा हुआ? देखो तो सही। नहीं लगा हुआ भाई। अबे यहाँ कुछ लगा हुआ है यार। भाई दिमाग खराब है तुम्हारा। भाई यार पागल हो गए। पेट सही नहीं है जरा यार। पेट सही है तो बाथरूम जाओ ना। अबे तो गाइस दिस इज आबिद सिद्दीकी, दिस इज मोहम्मद दानिश। तो आज हमने प्रैंक किया है फाट प्रैंक, और प्रैंक देख के आप लोगों को आने वाला है बहुत ज़्यादा मज़ा। साथ ही वीडियो को पूरा देखें और बिना स्किप किए देखें ना, मतलब ये तो बोलो। हाँ भाई वीडियो को स्किप नहीं करना, क्योंकि वीडियो पूरी देखेंगे तो मज़ा आएगा। साथ ही हमारी वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, और हाँ जो लोग हमारे चैनल पर नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, और साथ ही बेल आइकन के बटन को दबा दें, ताकि आने वाली तमाम नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। और हाँ हमारी मतलब इंस्टाग्राम की भी आईडी है FD ऑफिशियल के नाम से, मतलब वीडियो के नीचे लिखा हुआ आ रहा होता है, मतलब उसको भी फॉलो। भाई हमारा इंस्टाग्राम का अकाउंट है FD ऑफिशियल के नाम से, आपने इंस्टाग्राम पे जाके हमें फॉलो करना है, जरूर करना है। तो फिर मिलेंगे किसी नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए हमारी टीम को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़। Make a big noise on the street, gonna be a big man someday. You got mud on your face, you look disgrace, kicking your can all over the place. We will rock you. We will rock you. Make a big noise playing in the street, gonna be a big man. Got mud on your face, you look disgrace, kicking your can all over the place, singing we will rock you. कुछ लगा भाई क्या पीछे? Make a big noise on the street, gonna be a big man someday. You got mud on your face, you look disgrace, kicking your can all over the place, singing we will rock you. We will rock you. We will rock दुनिया ज़माना। यार लड़के देखना जरा पीछे कुछ लगा हुआ था। क्या लगा हुआ? देखो तो सही। नहीं लगा हुआ भाई। अबे यहाँ कुछ लगा हुआ है यार। भाई दिमाग खराब है तुम्हारा। पेट सही नहीं है जरा यार। पेट सही है तो बाथरूम जाओ ना। अबे पेट सही नहीं है यार। हाँ 1 मिनट लड़के, चलो दिखना पीछे कुछ लगा हुआ था यार। देखो तो सही। क्या बदतमीज है, पागल वागल हो गया क्या? अबे पेट थोड़ा खराब हुआ है, पता नहीं क्या चल रहा है, समझ नहीं आ रहा है। Make a big noise on the street, gonna be a big man someday. You got mud on your face, you look disgrace.